अभी क्या है कि इसकी वायरिंग कर दी हमने। ये बताया था मैंने आपको ऐसे कि ये अपना तो था ये रनिंग था। रनिंग पे मैंने क्या कर दिया, यहाँ से हमारा फेस आएगा इस पॉइंट से और फेस इस पर आएगा रनिंग में, ठीक है। और जो ब्लैक वाली वायर थी हमारी ये वाली, ये मैंने इस पर ले लिया न्यूट्रल के लिए। ये न्यूट्रल का पॉइंट है, न्यूट्रल ले लिया मैंने इस पर। अब इसकी वायरिंग कंप्लीट हो गई हमारी। और हमने पंखे की भी 2 तार लगा दी यहाँ पे न्यूट्रल फेस के लिए। ये देखो, एक न्यूट्रल जा रहा है, एक फेस जा रहा है इस पर। अब इसको पैक करेंगे और हमने मशीन को वैक्यूम भी लगा दिया। अब मशीन जो हमारी वैक्यूम भी हो रही है, ये वैक्यूम लगा दिया, वैक्यूम हो रही है। हमने इसका लीक टेस्ट कर लिया, देखो जो लीक ओके है, मशीन में कहीं लीकेज नहीं है। मशीन हमारा वैक्यूम हो रहा है। जब तक हम लोग इंडोर पैक करते हैं और आउटडोर।